हेलो एवरीवन। आज मैं बात कर रही हूँ एक ऐसी होम्योपैथी दवाई के बारे में जो तब काम करती है जब आपको खट्टी डकार आ रही हो या आपने ज़्यादा मीठा खा लिया हो, आपकी बॉडी में लैक्टिक एसिड की मात्रा बढ़ गई हो, जिसके कारण आपकी जीभ के ऊपरी भाग पर हल्का पीला या क्रीम के रंग जैसा मैल जम गया हो, बार बार खट्टी डकारें आ रही हों और गले में जलन हो रही हो। ऐसे समय में आप नेट्रम फॉस्फोरिकम दवाई को 30 CH पोटेंसी में 4-4 बूंदे सीधे जीभ पर डालकर लें। खट्टी डकारों में और गले तक आने वाली जलन में आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा।